हे एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। सर्दियों के मौसम में ठंड या तो हमें शुरुआती दिनों में लगती है या फिर ठंड उतरते समय। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ एक ऐसा घरेलू नुस्खा जो कि सर्दी खांसी के लिए एक रामबाण नुस्खा है। और इसे बनाने के लिए आपको बाहर से किसी भी चीज को लाने की जरूरत नहीं, क्योंकि सर्दियों के मौसम में या फिर ज्यादातर ये चीजें हमारे घर में पहले से ही मौजूद रहती है। तो चलिए देखते हैं कि आखिर इस नुस्खे को कैसे बनाया जाता है। और अगर किसी को भी इस नुस्खे से फायदा पहुंचता है तो कमेंट बॉक्स में आकर जरूर बताइएगा, इससे हमें बहुत खुशी होगी। तो चलिए शुरू करते हैं।